अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपने हमारे अपने यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए जिससे कि हमारे आने वाले हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।